नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल ऑटोटेक में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मेरे पास गाड़ी VW की पोलो है 1.2 TDI और ये 3 इंजेक्टर वाली गाड़ी है और इसमें डेल्फी का ECM आता है, DCM 3.7। तो इसमें कस्टमर का जो कंप्लेंट था कि गाड़ी रनिंग में ऑटोमेटिकली बंद हो जाती थी, फिर वापस चालू करेंगे तो चालू हो जाती थी और साथ में RPM है ना उसका फ्लक्चुएट होता था रनिंग में। और मैंने इसको स्कैनर के ऊपर स्कैन किया और स्कैनर के अंदर मुझे ECM PCM प्रोसेसर P060600 ये फॉल्ट कोड शो हो रहा था। तो फॉल्ट को मैंने रेक्टिफाई किया, फॉल्ट इसके अंदर ही था ECM के अंदर, तो ECM मैंने चेंज कर दिया। ये गाड़ी का है, मैंने दूसरा ECM इसके अंदर डाल दिया। लेकिन अभी इसके अंदर इंजेक्टर का कोडिंग करना पड़ता है ECM चेंज करने के बाद में, क्योंकि पहले वाले में उसका डाटा स्टोर रहता है तो अपने को उसमें नया वाले ECM में उसको इनपुट करने का रहता है। तो इसमें और एक है कि इसका जो इंजेक्टर का कोडिंग है, आप इंजेक्टर कोडिंग फंक्शन में जाएंगे तो वहाँ पे इंजेक्टर कोडिंग नहीं होएगा और साथ में आप उसके अंदर 20 डिजिट लिखा है, उसको भी आप इनपुट करेंगे तो भी आपका इंजेक्टर कोडिंग नहीं होएगा। इसको कोडिंग करने का प्रोसेस अलग है और उसका कोडिंग करने का जो फोल्डर है वो भी अलग जगह पे, तो आपको मैं पूरा दिखा दूंगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे, आपको इस वीडियो से फायदा हासिल हो जाएगा। तो आपको आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। तो यहाँ पे 3 इंजेक्टर आता है। यहाँ पे देखेंगे तो डेल्फी का इंजेक्टर लिखा रहता है। इसको आज अपन कोडिंग करेंगे। डेल्फी लिखा है तो ऑलरेडी इसका मैंने 1 और 2 नंबर इंजेक्टर कोडिंग किया है, लेकिन इसका 3rd नंबर कोडिंग आपको मैं दिखाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे 20 डिजिट है, ऊपर 10 है और नीचे 10 है। AP से स्टार्ट है और यहाँ पे Z0, तो 20 डिजिट आता है। इसको आपको कन्वर्ट करके 40 डिजिट में चार्ट के हिसाब से चेंज करना पड़ता है। और यहाँ पे इसका अभी जो मैंने ECM लगाया वो है, और ये ओल्ड वाला है। तो इसका इंजेक्टर कोडिंग करते हैं। तो यहाँ पे इसका इग्निशन स्विच ऑन किया मैंने और X-Tool PS70 Pro स्कैनर को हुकअप किया मैंने। और आपको दिखाता हूँ कि आप नॉर्मली अपन जो स्पेशल फंक्शन रहते हैं इसमें इंजेक्टर कोडिंग ऑप्शन में, तो यहाँ पे इसको मत करो, यहाँ पे नई कोडिंग होएगा। तो आपको कहाँ पे करना है वो दिखाता हूँ। पहले अपन ऑटो स्कैन करेंगे। ओके ओके, फुल सिस्टम डायग्नोस में जाएंगे, इंजन कंट्रोल, इंजन इलेक्ट्रॉनिक्स 01 में जाते हैं और यहाँ पे देखेंगे तो इंजेक्टर का कोई फॉल्ट कोड शो नहीं हो रहा है। इसमें नॉकिंग हो रही है गाड़ी में, रनिंग में टक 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 नॉइज आ रहे हैं। तो आपको दिखाता हूँ, इसमें ऐसा कोई फोल्डर दिया नहीं है अलग से, लेकिन आपको इस ऑप्शन में जाना है, एडेप्टेशन। तो एडेप्टेशन में जाते हैं तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे इंजेक्टर 1, इंजेक्टर 2 और इंजेक्टर 3 तीनों ऑप्शन आ गए। क्योंकि उसमें स्पेशल फंक्शन नहीं है तो आपको एडेप्टेशन में जाना पड़ेगा। तो ऑलरेडी मैंने 2 इंजेक्टर कोडिंग कर दिए, तो आपको मैं 3rd वाला करके दिखाता हूँ। तो 3rd नंबर में जाते हैं, इंजेक्टर 3rd, और यहाँ पे जो पुराना वाला ECM है उसका इसके अंदर कोड है। तो मैंने जो इसका स्क्रीनशॉट मारा है मोबाइल के ऊपर, और ये अपन इसके अंदर डालेंगे। अभी देखेंगे तो इसका हर एक डिजिट के पीछे और एक डिजिट लगा है, मतलब 20 डिजिट है, तो यहाँ पे 40 डिजिट 40 डिजिट हो गए। तो ओल्ड वाला है, इसका 40 डिजिट बता रहा है इसके अंदर, लेकिन आप इंजेक्टर के ऊपर देखेंगे तो यहाँ 20 डिजिट।
और यहाँ पे कन्वर्ट करके आपको 40 डिजिट यहाँ पे करना पड़ेगा। तो उसके लिए अलग से एक चार्ट भी आता है, तो उसका मैंने चार्ट निकाला है। इसको जो 20 डिजिट आ रहे हैं इसके ऊपर, उसका 20 डिजिट तक मैंने निकाला है, और इसको मैं जो कन्वर्ट करके ये जो कोड मैंने ऑलरेडी निकाल के रखा है, तो इसको मैं इनपुट करूँगा। यहाँ पे ये 20 डिजिट इंजेक्टर का है और उसको कन्वर्ट करके यहाँ पे लिखा है। तो जाते हैं सेटअप में, और जो पहले वाला है उसको मैं क्लियर करूँगा। क्योंकि अभी मुझे इंजेक्टर की गाड़ी में लगा हुआ इंजेक्टर की वैल्यू डालना है। तो यहाँ पे इंजेक्टर है ना, AP0 सब लिखा है, तो ऐसा ही मैंने लाइन से लिखा है, AP0 से लेके लास्ट में 0 तक। तो डालते हैं, ए का डालेंगे 0A, 0A, P का डालेंगे 17, 17, और 0 का डालेंगे 00, और X का डालेंगे 1D, 1D, और G का डालेंगे 10, और 8 का डालेंगे 08, 08, वापस है 8, तो इसका भी सेम 08। बाद में H का डालेंगे अपन 11, और E का डालेंगे 0E, 0E, D का डालेंगे 0D, और Y का डालते हैं 1E, 1E, S का डालेंगे 19, 19, और B का डालेंगे 0B, B, E का डालेंगे 17, 7 का डालेंगे 07, और U का डालेंगे 1B, 1B, 5 का डालेंगे 05, और C का डालेंगे 0C, और Z का डालेंगे 1F, और 0 का डालेंगे 00, ना। तो ऑलरेडी मैंने इनपुट कर दिया, 20 डिजिट का कन्वर्ट कर दिया 40 डिजिट में, और यहाँ पे मैं इसको भी ओके करूँगा। तो यहाँ पे लिख के आया फंक्शन एग्जीक्यूशन इज कंप्लीट, मतलब ये अपना प्रोसेस कंप्लीट हो गया। और इंजेक्टर 3 करेक्शन वैल्यू ओके करते हैं। तो आपको मैं दिखाता हूँ कि यहाँ पे ये जो डाला था 0 से लेके 00 तक, तो यहाँ पे ये शो हो रहा है। और ये अपना ऑलरेडी 1-2 का मैंने किया था, 3rd का हो गया। हम जाते हैं बैक, ट्रबल कोड तो नो ट्रबल कोड है, सिर्फ नॉकिंग हो रही थी गाड़ी में, और ECM के
डाल लिया, गाड़ी चालू नहीं हो रही थी इसकी वजह से, कभी कभी बंद पड़ती थी। गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। गाड़ी अपनी स्टार्ट हो गई। को एक्सीलेट करके भी दिखाता हूँ, और जो गाड़ी में नॉकिंग होती थी वो भी चली गई। तो आगे से दिखाता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला रहेगा। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।